अगर आप बीपी की कोई दवा खा रहे हैं और आपको खांसी और कफ की दिक्कत हमेशा बनी रहती है, सारे कफ सिरप भी आपने पीकर देख लिए हैं लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ, तो एक बार अपनी दवा चेक करिए, कहीं आप रेमिप्रिल, इनलाप्रिल, लिस्नोप्रिल जैसे सॉल्ट की दवाई तो नहीं खाते हैं जिनके पीछे की प्रिल लगा होता है। इस ग्रुप की दवाइयों का खांसी एक साइड इफेक्ट होता है, इसलिए अपने डॉक्टर से मिलकर आप इन्हें चेंज करा सकते हैं। साथ में बीमारियों और दवाइयों की जानकारी के लिए मेरा YouTube चैनल तिवारी जी टॉक शो देखना ना भूलें।